जब ये स्नो लेपर्ड मॉम प्रेग्नेंट हुई तब ये बहुत अनकंफर्टेबल थी और इसे अच्छी नींद भी नहीं आती थी। लेकिन प्रेगनेंसी के बाद ही डैड स्नो लेपर्ड के बिहेवियर में ऐसा चेंज आया कि जू वालों ने इसकी वीडियो रिलीज कर दी और ये वीडियो एनिमल लवर्स में काफी वायरल हुई। ये दोनों एक ही बिस्तर पे सोते थे और बेड पे जाने से पहले डैड लेपर्ड मॉम लेपर्ड को प्यार से एक किस देता था। लेकिन मॉम लेपर्ड के पेट में बच्चे थे और उसे बहुत दर्द होता था, इसलिए मॉम लेपर्ड रात भर करवटी बदलती रहती थी और जब ये दर्द बहुत बढ़ जाता था तो डैड लेपर्ड एकदम से ही उठ जाता था और मॉम लेपर्ड की केयर भी करने लगता था, जिससे मॉम लेपर्ड को थोड़ा आराम मिल जाए। और इतना ही नहीं, डैड लेपर्ड एक पिलो में भी कन्वर्ट हो जाता था, जिससे मॉम लेपर्ड उसके बॉडी पे आराम से सर रखकर सो जाए। और जब मॉम लेपर्ड सो जाती थी तो डैड लेपर्ड पूरी रात जागकर उसे प्यार से देखता ही रहता था।